साउंड इफेक्ट्स एक ऐसी चीज़ है जो हमारी वीडियो में ना हो तो हमारी वीडियो बिल्कुल ही फीकी फीकी लगती है, और अगर हमारी वीडियो में जैसे ही साउंड इफेक्ट्स को ऐड किया जाए तो लिटरली ये हमारी वीडियो में चार चांद लगा देती है, कुछ इस टाइप से। तो अब मैं आप लोगों का ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे पता है कि आपका और मेरा एक एक मिनट कितना ही कीमती है। तो मैं आपको सबसे पहले वो सारे के सारे साउंड इफेक्ट्स को एक एक करके सुना देता हूँ जो अल्ट्रो डिकोडिंग आर्टिस्ट स्टेप प्रो और मैं भी अपनी सारी वीडियो में यूज़ करता हूँ। पहले आप लोग इन सभी साउंड का इफेक्ट्स को सुन लीजिए और फिर मैं आपको बताऊंगा इन सब को आपने कैसे ही डाउनलोड करना है। ओके, तो आप लोग ये सब साउंड इफेक्ट्स सुनिए। तो आप लोगों ने सभी साउंड इफेक्ट्स सुन लिए होंगे, तो मैं बताता हूँ इन सभी को आप डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको इजीली इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आ जाना है और वहाँ पर मैंने एक लिंक क्रिएट किया है, उस पर क्लिक करके आप सिंपली सारे के सारे साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप यूट्यूब पर अपना न्यू चैनल ओपन करने का सोच रहे हैं तो आपको समझ भी नहीं आ रही कि बेस्ट नीश कौन सी है सुपर हाई आरपीएम वाली, तो मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है जो आप सिंपली देखकर अपनी बेस्ट नीश चूज कर सकते हैं। तो आप ये वीडियो देखें, तब तक के लिए मैं न्यू वीडियो बनाने चला। अपना ख्याल रखना, टाटा बाय बाय, सी यू।